अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। जैसे मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था कि भाई आए हुए थे विज़िट वीज़े पे, तो यहाँ पे हमने उनका पक्का वीज़ा लगवाना था। हमें बहुत उम्मीद थी कि उनका विज़िट वीज़ा हो तो उस पर ना पक्का वीज़ा हमें मिल जाएगा, लेकिन विज़िट वीज़े पे भी ना ये वीज़े नहीं दे रहे। अब यहाँ पे आए भाई तो काफ़ी टाइम तक उस्मान स्ट्रगल करते रहे कि चलें हो सकता है आप हमें कोई हल मिल जाए, हमें वीज़ा मिल जाए किसी तरीके। लेकिन नहीं जी, उन्होंने कहा कि नहीं, आप जितनी मर्ज़ी स्ट्रगल करोगे वीज़ा नहीं मिलेगा आप लोगों को। इनके आने से पहले महीना पहले इन्होंने ना वीज़ों पे पाबंदी लगाई हुई है। पाकिस्तानी को तो उन्होंने कहा है कि हमने इनको वीज़े नहीं देने हैं, बाकी जो है आउट ऑफ कंट्रीज़ से लोग आ जा रहे हैं, उनके वीज़े लग रहे हैं, पक्के वीज़े भी उनको मिल रहे हैं, विज़िट भी उनके लग रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है। तो फिर हम यहाँ पे ना भाई को बीच पे लेके जा रहे थे, भाई का माइंड फ्रेश कराने के लिए। भाई परेशान थे। उस्मान कहता है कि यहाँ पे एक बंदे को जमा करवाया हुआ है वीज़ा, तो आज ना उसने कहा था कि आज हो सकता है कोई रिस्पांस मिले, तो पहले ना हम उस बंदे के पास जाते हैं, उसके बाद जो फिर हम बीच पे जाएंगे। तो ये फिर उस बंदे के पास गए हैं और उस बंदे ने कहा कि 2 घंटे बाद दोबारा आप आइएगा, ठीक है। तो वहाँ पे फिर गए 2 घंटे के बाद, लेकिन फिर कोई रिस्पांस ना मिला। अच्छा, फिर हमें ये गाड़ी मिली। ये गाड़ी वो है जिसमें बंदा बैठा तो है, लेकिन वो गाड़ी खुद ब खुद ही चल रही है, लेकिन उसे ये भी पता है कि उसने किस तरीके से चलना है। तो उस्मान मुझे ये गाड़ी दिखा रहे थे, मैंने कहा ये तो बड़ी ज़बरदस्त हो गया हम लोगों के लिए यानी कि जिनको ड्राइविंग नहीं आती वो इस गाड़ी में आराम से बैठ जाए। तो जहाँ पे आपने जाना है वहाँ के आप उसे लोकेशन बता दो कि हमने भाई यहाँ जाना है, वहाँ पे वो गाड़ी आप लोगों को ले जाएगी। मैंने कहा उस्मान ये तो फिर सही है, इस तरह क्या मुझे गाड़ी ले दे। तो कहते हैं इंशाल्लाह क्यों नहीं, लेंगे हम भी। तो फिर हमने कहा चलो फिर अब बीच पे चले जाते हैं, उसके बाद बाकी काम देखेंगे। फिर ये हम इधर आए थे काइट बीच दुबई। उस दिन रात को हम सॉल्ट बीच पे गए थे और आज हम काइट बीच दुबई आ गए थे। हो रहे हो ना काइट बीच दुबई। उस्मान फिर गाड़ी पार्किंग पे लगाने के लिए गए थे, तो भाई कहते हैं चलो जब तक उस्मान नहीं आता हम फिर चलते हैं अंदर। मैं भाई और बच्चे फिर हम अंदर चले गए। वहाँ पे जाते बच्चे शुरू हो गए। आज फिर बच्चे आ गए हैं बीच पे, काइट बीच दुबई है जहाँ पे आज आए हैं। और माशाल्लाह ये पानी की लहरें चेक करें कितनी प्यारी आवाज़ आ रही है इन लहरों की। और बच्चे अब इंजॉय करने के लिए पानी के अंदर जा रहे हैं। भाई भी चले गए हैं, बच्चे भी जा रहे हैं। उस्मान गाड़ी पार्किंग लगाने गए हैं, वो गाड़ी पार्क करके फिर वो आएंगे और उसके बाद वो भी पानी में इंजॉय करेंगे। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, लेकिन बहुत कम लोग नहा रहे हैं आज। सुबह बाइक की फ़्लाइट है, तो आज हमने सोचा चलो बाइक को यहाँ का भी फिर विज़िट करवा देते हैं। उस दिन नाइट में आए थे तो नाइट में नहा नहीं सके, तो आज डे टाइम आए हैं कि चलें नहा लेंगे थोड़ा। लेकिन हवा बहुत ठंडी चल रही है और बहुत मज़े की हवा है। और यहाँ पे ये देखें पिजन भी हैं यहाँ पे ना, यहाँ पे कर रहे हैं पिजन यहाँ। मुझे लगा जैसे मेरे ऊपर आ गया एक, तो मुझे पकड़ के ले जाएगा। ये देखें मेरे सर के ऊपर है। ये देखो हवा में ये भी सही से फ्लाई नहीं कर पा रहे लगता है
भाई और बच्चों को ठंड लग रही है, वहाँ पे खड़े हो गया है। और ये देखें, ये वाला पिजन तो उड़ ही नहीं पा रहा बेचारा हवा से। पानी चेक करें दूर दूर से ना, कितना माशाल्लाह प्यारा लग रहा है। और हवा देखो और पानी के लहरें देखो, इनकी कितनी ज़्यादा आवाज़ आ रही है। ये मोहम्मद अली आ गया हुआ है जी। मोहम्मद अली आप क्यों इधर से आओ, जूते पे नहीं पाँव रखना, उधर से गुजरो। लोग काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, लेकिन कोई कोई नहा रहा है। मौसम बहुत ठंडा, तो नहाना क्या है, पानी को एंजॉय कर रहे हैं लोग यहाँ पे बैठ के, ठंडी हवा भी। और ये देखें, आधी धूप है और आधी छाँव है। इशाल अहमद खड़े हो के बाश करो इनको। मोहम्मद अली इधर देखो, मिट्टी के साथ खेल रहे हो आप। ना फेंको हम पे, ना फेंको। मोहम्मद अली, ये देखो बच्चे, बच्चे कितने आराम से ना ये देखिए बैठे हैं, इनको ज़रा ठंड नहीं लग रही। मैं तो यहाँ पे खड़ी हूँ तो मुझे इतनी ठंडी हवा लग रही है ना, तो बच्चे पानी में तो फिर भी इनको ठंड नहीं लग रही। मैंने कहा बाहर निकलो, मिट्टी के साथ खेल लो, तो फिर एक दफ़ा बाद में चले जाना खेलने के बाद ना, पानी से ज़रा साफ हो जाएंगे। बच्चों आज उधर मिट्टी के साथ खेल लो अब। मोहम्मद अली की हालत चेक करें। मोहम्मद अली इधर देखो, क्या किया है ये, आप तो इतने गंदे हो गए हुए हो। अब यहाँ पे बच्चे मिट्टी के साथ लगे कुछ बनाने। अब देखो फाइनल लुक दिखाऊंगी, क्या बनाते हैं यहाँ पे। क्या बनाने लगे हो, हाउस? जब बनेगा तब देखो, ठीक है। ठंडी हवा है, ठंड भी लग रही है। उस रात में मैंने वीडियो बनाई थी ना, तो तब इतनी अच्छी नहीं थी बनी। और अब दिन में बना रही हूँ, दिन की रोशनी में। देखें अब ये कैसी बनती है। देखें जी, बच्चों ने शाल की टांगे सारी कवर कर दिया मिट्टी से। मेरे ऊपर सारी। जी नहीं बेटा, ये क्या बना दिया आपा को? ये क्या किया, यही तो मैं पूछ रही हूँ कि ये क्या किया, किसने किया ये? मोहम्मद अली आपा को निकालो, हेल्प करो आपा की, फंस गई आपा। मोहम्मद अली हेल्प करो आपा की, हेल्प। बच्चों ने यहाँ पे बस इतना सा ही बनाया है, और फिर खुद अपने आप को मिट्टी में कवर किया हुआ था। अब हम यहाँ से जाने लगे हैं, बच्चों को वहाँ पे फ्रेश कराती हूँ, इनके कपड़े चेंज करवाते हैं, तो फिर आगे निकलते हैं।
मैंने कहा एक दफ़ा अपने ना कपड़े वाश कराओ, बहुत ज़्यादा मिट्टी लगी हुई थी। अभी अपने आप को वाश करके आए हैं। चलो आ जाओ। मोहम्मद अली उधर गए हैं बाबा, वो सामने उधर जाके वाश हो क्या हो जी। अब बच्चे यहाँ पे शावर ले रहे हैं। अच्छे से अपनी ये टांगों से मिट्टी वाश करो, अपनी पैंट अपनी सही से। मोहम्मद अहमद, हाँ ये सही से वाश करो। हाँ जी, ये सारी मिट्टी उतारो, मुंह उस तरफ करके उतारो। पहले ऐसी मिट्टी उतारो अपने से। सही से करो। अहमद आपके कपड़ों को अभी भी लगी हुई है बेटा। मोहम्मद अली कितने मजे से नहा रहा है। अब मोहम्मद अली ने तो चेंज कर लिया, बाल भी बना लिए इसने। अब रह गए इशाल और मोहम्मद अहमद। अब उस्मान उनके कपड़े चेंज करवा रहे हैं। अब इनको भी दूसरे कपड़े पहनाती हूँ, ये उतार दें। अहमद इशार टिश्यू देना बेटा बैग से। अब बच्चे खाना खा के फ्री हो गए हुए हैं, भाग दौड़ में लगे हुए हैं। फोन सुन रहे थे भाई, पता नहीं अब किधर गए हैं। अब हम जा रहे हैं जी वापस। हमने यहाँ पे 2 घंटे की पार्किंग लगाई थी, लेकिन 1-1.5 घंटे में हम फ्री हो गए हुए हैं और अब जा रहे हैं। क्या वॉक करनी है? कर लो। चलो। मैं तो चल रही हूँ। चलो नहीं ना, थोड़े लगाऊं। अब अपनी गाड़ी की तरफ जा रहे हैं। गाड़ी पता नहीं अब किधर पार्क की हुई है। चलें जाके अब देख रहे हैं कहाँ पे गाड़ी पार्क की है। और यहाँ पे ये काम हो रहा है, वो देखिए किस तरीके से। ये क्या हो रहा है ईशान? वही है पीछो। अच्छा मामा को तो बैठने दो। मोहम्मद अली अब घर चले? नहीं, अभी पिज़्ज़ा हट जा रहे हैं क्योंकि डैडी क्या। पिज़्ज़ा अभी नहीं खाना, पिज़्ज़ा भी बाद में खाएंगे। कितने बजे? अभी यहाँ बच्चों ने खाना वगैरह खाया था, तो खाना खाने के फ़ौरन बाद ही हम वापस आ गए हैं। आके तो गाड़ी में बैठे हैं। इशारा कहती है अब हम पिज़्ज़ा हट जा रहे हैं पिज़्ज़ा खाने। मैंने कहा बेटा अभी कहीं पे भी नहीं जा रहे, अभी बाबा का जो काम है पहले बाबा वो काम ख़त्म करेंगे, उसके बाद फिर हम रात को जाएंगे पिज़्ज़ा खाने, ठीक है। तो यहाँ पे ये वो रोड थी जहाँ से भाई ने यानी कि सुबह एयरपोर्ट जाना था।
तो फिर हमने एरोप्लेन वगैरह देखे। बच्चे डैडी को भी आवाज़ें देना शुरू हो गए, डैडी वो देखो एरोप्लेन, डैडी वो देखो एरोप्लेन, आपने सुबह से एरोप्लेन में जाना है। तो बच्चे उदास हो रहे थे कि डैडी ने सुबह चले जाना है, तो फिर हमने बोर होना है, अकेले रह जाना है। माशाल्लाह भाई जितने दिन इधर रहे ना बहुत ज़्यादा रौनक लगी थी। तो जिस दिन भाई चले गए फिर हम सब उदास हो गए हुए थे। ज़ाहिर सी बात है घर में 2-4 लोग हों तो रौनक तो लगती है ना, और 1-2 बंदे से तो फिर वो रौनक नहीं ना लगती जो ज़्यादा लोगों से वो लगती है। फिर यहाँ पे ये एरोप्लेन देखे, बच्चे खुश हो रहे थे एरोप्लेन देख के। भाई ने शॉपिंग करनी थी तो कहते हैं चलो पहले हम शॉपिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे ना काफ़ी ज़्यादा रश था, ट्रैफिक थी, और आहिस्ता आहिस्ता जा रहे थे हम। मोहम्मद अली मुंह बाहर निकाल रहा था, मैं इसको मना कर रही थी, मैंने कहा बेटा बार बार मुंह बाहर ना निकालें, गाड़ियाँ आती जाती हैं तो कोई पता नहीं चलता, किसी टाइम में कोई तेज़ गाड़ी यहाँ से गुजरे तो बंदे का मुंह बाहर हो तो कोई और काम ना हो जाए। जब ट्रैफिक हो ना तो फिर रास्ता ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता है। बच्चों को भूख भी लगी हुई थी, तो भाई का दिल था कि पहले हम शॉपिंग कर लें, उसके बाद आराम से ना कुछ खाएंगे। फिर हम मॉल चले गए, वहाँ पे ना कैरीफोर गए, तो वहाँ पे तो इतनी इतनी महंगी चीज़ें थी, जिस चीज़ को हाथ लगाते थे वो इतनी महंगी चीज़ थी। तो मैंने कहा उस्मान यहाँ पे तो इतनी इतनी महंगी हैं, तो हम ना यहाँ से कुछ नहीं लेंगे, तो आप ना भाई को देखें, अगर उनको कुछ पसंद आया है तो ठीक है वो ले लें, और अगर नहीं पसंद आया तो फिर यहाँ से निकलते हैं। कहते हैं चलो ठीक है, मैं ना पूछता हूँ भाई से। फिर इन्होंने भाई से पूछा तो भाई कहते हैं नहीं यार वाकई में बहुत महंगी चीज़ें हैं। भाई ने फिर कुछ शॉपिंग करनी थी, उन्होंने तो कर ली थी। तो फिर उस्मान कहता चलो अब हम पिज़्ज़ा खाएं। फिर हम गए पिज़्ज़ा हट पिज़्ज़ा खाने, तो वहाँ पे उस्मान ऑर्डर करके आए पिज़्ज़ा। तो हम तब गाड़ी में बैठे थे, मैंने कहा आप पहले ऑर्डर। पापा जी हमारी गाड़ी कहाँ गई है? पेट्रोल डलवाने गए हैं। गाड़ी हमारी पेट्रोल गई है अभी। सीधे होके इशार से आमन बैठ जाओ बेटा, गिरना अब यहाँ से। पिज़्ज़ा खान लगे ਇਹਨੂੰ ਤੂੰ ਸਮਾਨ ਪਹਿਲਾ ਪੀਜ਼ਾ ਵੀ ਸਮਝ ਸਕਦਾ ਮੇਰਾ ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ। आप लोगों ने पिज़्ज़ा खाने के पहले के मंज़र और बाद के मंज़र देखे होंगे। तो फिर हम यहाँ से निकल आए पिज़्ज़ा खा के। तो अब हम घर जा रहे थे, भाई को फ़ोन आया हुआ था, फ़ोन सुन रहे थे। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आज की वीडियो कैसी लगी आप लोगों को। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।